For more updates, subscribe to channel Community Studies Circle and press the bell icon today. Jai Hind, my dear student. And welcome to the online class of English Literature. I am Bipin Sir, TGT English of SRPS. My dear student, today I am here with chapter number 2 of class 9th, The Adventures of Tutu, which has been taken from your Moments book. And the writer of the chapter is Ruskin Bond. My dear student, before I start the chapter, I would like to request you all to please subscribe my channel, like my video and share it as much as possible. My dear student, one more request, please view my video till end, thank you, so that you could get regular updates about the syllabus, about your chapter, about your homeworks. My dear student, so I am here with The Adventures of Toto by Ruskin Bond. First of all, we would know about the author. Who is the author of the chapter? Ruskin Bond. Some interesting facts about Ruskin Bond. So first of all, Ruskin Bond was born on 19th May 1934. He is an Indian author of British descent. Ruskin Bond was born on May 1934. And my dear student, one more thing I want to tell you about Ruskin Bond, that his family origin was British. Earlier, his family were Britishers. He had came to India, he has settled here, he had adopted the cultures of India and he became Indian. He lives with his adopted family in Landlord, Missouri and England. Actually, he was being adopted by someone in Landour. Landour is a place in Missouri in the state of Karnataka, which is in India. He started living there and he started spending his life. The Indian Council for Child Education has recognized his role in the growth of children's literature in India. When he later on grew up, he developed his interest in writing, and Indian Council of Child Education had identified his role for the growth of children's literature in India. He was also awarded Sahitya Academy Award in 1902 for Our Trees Still Grow in Dehra, his novel in English. He was awarded Padma Shri in 1999 and Padma Bhushan in 2014. He was modern English literature, and the thing is that he was Indian writer. He had got many awards like Sahitya Academy Award in 1992 for Our Trees Still Grow Dehra, his novel in English. It was a novel of him which was written by him. It was in English. He was also awarded Padma Shri in 1999 and Padma Bhushan, the highest literature award also in 2014. So many of the awards, recognized award and honorable award he have got, Ruskin Bond. So he was a good writer. It outcomes. So we have to pay attention about Ruskin Bond. We have to keep in our minds who was Ruskin Bond. So this is for today. So let us come to the introduction of this lesson. The lesson tells us. So this is a humorous and adventurous story of a naughty monkey named Toto. First of all, you must know that there was one naughty monkey whose name was Toto. So it is heart-touching stories and some adventurous stories, some adventurous deeds that monkey was doing. And as the nature of the monkey, they are very much naughty. So he would be doing some naughtiness in this society. So that why this story is being told as a heart-touching and an adventurous story. The writer's grandfather bought the monkey from a Tonga driver. What happens? Writers means Ruskin Bond. The writer of the chapter is a Ruskin Bond, and the Ruskin Bond's grandfather one day purchased a monkey from a Tonga driver. A Tonga driver was having a monkey and he had purchased him, his grandfather. The pranks played by the Toto have been narrated in an interesting way and make the story a must read for us. Whatever the play, whatever the drama, whatever the joke were being played by Toto, it is being narrated, it has been told by a writer, and in a very interesting way. Means you will love to listen, you will like to listen those things. So this story Ruskin Bond had made in such a kind that it will make us to read, and we must read it to find out what is the humorous things in the story, what are the adventurous thing, and what does that naughty monkey named Toto does in the story. So the adventurous Toto, the adventures of Toto.
फर्स्ट ऑफ ऑल द चैप्टर नेम इज द एडवेंचर्स ऑफ टोटो. सो एडवेंचर्स मीन्स क्या क्या कलाकारियाँ, क्या क्या डिस्कवरीज, क्या क्या नई नई चीज़ें, क्या क्या खतरों से खेलने वाली चीज़ें, क्या क्या एडवेंट हुई चीज़ें टोटो करता है, वो इस चैप्टर में इंक्लूडेड हैं. हैव यू एवर हैड अ बेबी मंकी एज अ पेट? क्या आपने कभी एक पालतू मंकी के रूप में, एक बेबी मंकी को, एक बच्चे को, मंकी के बच्चे को कभी पालतू में पाला है कभी? तो आई होप नो वन वुड हैव डन दिस, क्योंकि हम तो कोई मदारी है नहीं, वी आर नॉट अ जगलर. सो टोटो इज अ बेबी मंकी. टोटो यहाँ पर एक बेबी मंकी है और लेट अस फाइंड आउट वेदर ही इज मिस्चीवियस और डोसाइल. तो हम लोग इसको फाइंड करते हैं कि वो बहुत ही शैतान है. चलिए हम लोग रीड करके फाइंड करते हैं कि क्या वो कैसा है वो, डैट मंकी हाउ इट इज, इट इज मिस्चीवियस या फिर. हियर द वर्ड डोसाइल मीन्स एक ऐसी चीज, ऐसा इट इज़ अ फीलिंग, इट इज़ अ एक्सप्रेशन जिसमें बड़े ही शांत तरीके से और बड़े ही सरलता से, बड़ी ही सिंप्लिसिटी से जिसको हम लोग कॉन्क्वायर कर सकें, जिसके ऊपर नियंत्रण कर सकें, तो उसको डोसाइल कहते हैं. क्या वो ऐसा था या मिस्चीवियस था? लेट अस फाइंड आउट. ग्रैंडफादर बॉट टोटो फ्रॉम अ टोंगा ड्राइवर फॉर ए सम ऑफ 5 रुपीज़. मेरे दादाजी ने टोटो जो कि बंदर था उसको एक टोंगा ड्राइवर से केवल और केवल 5 रुपए में खरीद लेते हैं. द टोंगा ड्राइवर यूज टू कीप लिटिल रेड मंकी टाइड टू अ फीडिंग ट्रॉ एंड अ मंकी लूड सो आउट ऑफ प्लेस वेयर देयर दैट गॉडफादर डिसाइडेड ही वुड ऐड लिटिल फेलो टू हिज प्राइवेट जू. जो टोंगा ड्राइवर था वो क्या करता था, वो छोटे से जो लाल रंग का मंकी था उसको बांध के रखता था. और कहाँ पर? ऐसी जगह पर बांध के रखता था. फीडिंग ट्रॉ का मतलब होता है नाद. नाद मीन्स अ प्लेस वेयर हॉर्स यूज टू हैव हिज मील. तो उसको नाद के पास उसको बांध के रखता था. और मंकी जो होता था वह उस जगह पे इतना अच्छा लगता था, इतना अट्रैक्टिव लगता था कि ग्रैंडफादर ने, मेरे दादाजी ने डिसाइड कर लिया कि वो उसको खरीद करके अपने प्राइवेट जू में रखेंगे. मीन्स हिज ग्रैंडफादर वॉज हैवी ऑल्सो हैविंग अ जू. तो वो कहाँ पर रख लेंगे? उसको प्राइवेट जू में रख लेंगे. टोटो वॉज अ प्रेटी मंकी. His bright, टोटो बहुत ही प्यारा सा बंदर था. His bright eyes sparkled with mischief banner, deep set eyebrows and his teeth which were pearly white were very often displayed in smile that frightened the life out of elderly Anglo-Indian ladies. टोटो एक बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्रेटी सा बंदर था, बहुत ही सुंदर बंदर था. और जो उसकी चमकीली आंखें थी, उसकी जो गहरी जो आईब्रोज थी, वो एकदम वाकई में ऐसी लगती थी देखने पर कि उसमें कोई शरारत छुपी है और वो उसी के हिसाब से चमक रही हूँ. और जब भी वो मुस्कुराता था, जब भी वो हंसता था, तब भी उसके जो दांत थे वो मोतियों जैसे एकदम, मतलब कि सफ़ेद सफ़ेद चमकते थे. और ऐसा लगता था कि अगर वो दांत जो, अगर उसके जो दांत हैं अगर वो दिखाई पड़ जाए, मुस्कुराते हुए दिखाई पड़ जाए, तो वाकई में उसके दांत किसी भी एल्डरली भारतीय महिला को, जो इंडियन भी हो और इंग्लिश इंडियन महिला हो, उसको जो कि हाफ एज की हो, उसको भी डरा सकते थे. उसको भी वो देख लेती तो वो भी उसके दांत को देख करके डर जा सकती थी. बट हिज हैंड्स लुक्ड ड्राइड अप as though they had been pickled up in sun for many years. लेकिन जब भी उसके हाथ देखे जाते तो वो बहुत ही सूखे सूखे थे लगते थे, जैसे ऐसे लगते थे कि साल दर साल कई सालों से वो धूप में बुरी तरीके से सुखाए गए हों. ऐसा लगता था it has been dried under the sun. Yet his finger were quick and wicked. जबकि उसकी उंगलियाँ थीं वो बहुत ही क्विक थीं, बहुत ज़्यादा शरारती थी. एंड हिज टेल, और उसकी पूँछ की बात करें, वाइल्ड एडिंग हिज गुड लुक्स, उसकी पूँछ जो कि उसकी सुंदरता में, उसकी खूबसूरती में एक 4 चांद लगा देते थे. कहने का मतलब ये है, ग्रैंडफादर बिलीव्ड अ टेल वुड ऐड टू एनीवन्स गुड लुक. और मेरे दादाजी के विचार से ये था, उनका मानना ये था कि किसी की पूँछ जो भी हो, वो उसके पूरी तरीके से जो उसकी खूबसूरती होती है, उसकी सुंदरता होती है, उसको और ज़्यादा बढ़ाती है. ऑल्सो सर्वड एज ए थर्ड हैंड, और वो तीसरे हाथ के रूप में, फॉर्म में काम भी करती है. ही कुड यूज इट टू हैंग फ्रॉम अ ब्रांच एंड इट वॉज कैपेबल ऑफ स्कूपिंग ऑफ एनी डेलिकेसी डैट माइट
बी आउट ऑफ रीच ऑफ हिज हैंड, जो कि उसकी पूछ थी, वो उस पूछ का इस्तेमाल किस तरीके से कर सकता था, वो पूछ का इस्तेमाल एक ठहनी से, पेड़ के किसी भी ठहनी से लटकने में काम कर सकता था, और जहाँ पर भी उसके हाथ पहुँचने में समर्थ नहीं होते थे, जहाँ पे कैपेबल नहीं होते थे, वो अपनी पूछ से उस जगह पर अपनी पूछ को बड़े आराम से ले जाता और उस पूछ से अपने भोजन को, जो भी खाना रहता था उसको, वो बड़े आराम से उसको तोड़ लेता, पा लेता। ग्रैंडफादर ऑलवेज फर्स्ट व्हेन ग्रैंडमदर ऑलवेज फर्स्ट व्हेन ग्रैंडफादर ब्रॉट होम सम न्यू बर्ड और एनिमल। मेरी जो दादी जी हुआ करती थी, जब भी मेरे दादाजी कोई भी नया बर्ड यानी कि पक्षी या कोई भी नया एनिमल घर पर लाते, तो वो हमेशा कोई ना कोई हंगामा, झगड़ा करने लगती, हंगामा खड़ा कर देती। कहने का मतलब ये है, सो इट वॉज डिसाइडेड डेट टोटोस प्रेजेंस शुड बी केप्ट अ सेक्रेट फ्रॉम हर अनटिल सी वॉज पार्टिकुलरली गुड मूड। तो इसीलिए ये निश्चय कर लिया गया था कि बहुत ही विशेष रूप से ये जो टोटो आया है, इसके प्रेजेंस को रहस्य रखा जाएगा, सेक्रेट रखा जाएगा, दादी को नहीं बताया जाएगा। और कब तक नहीं बताया जाएगा? जब तक दादी जी का मूड अच्छा नहीं हो जाता। ग्रैंडफादर एंड आई पुट हिम अवे इन अ लिटिल क्लोजेट ओपनिंग इन टू माई बेडरूम वॉल वेयर ही वॉज टाइड सिक्योरली और सो वी थॉट टू अ पैक फास्टेंड इन टू अ वॉल। इसी वजह से दादाजी और मैंने उसको अपने बेडरूम के अंदर, बेडरूम का जो बेडरूम था, बेडरूम के अंदर जो दीवार थे, दीवार की तरफ जो खुलने वाला रूम था, उसके अंदर उस रूम में एक खूंटी को गाड़ करके अच्छे से बांध दिए थे। और हम लोगों ने सोचा था कि उसको खूंटी बांध करके अच्छे से एकदम सिक्योरली उसको वहाँ पर बांध दिया जाए। अ फ्यू आवर्स लेटर व्हेन ग्रैंडफादर एंड आई केम बैक टू रिलीज टोटो, वी फाउंड दैट द वॉल्स व्हिच हैव बीन कवर्ड विद सम ऑर्नामेंटल पेपर चूजन By grandfather now stood out as a naked brick and plaster। और जब कुछ समय के बाद मैं और मेरे दादाजी, कुछ घंटों के बाद जब हम दोनों लोग वापस आए और वापस आकर के सोचे कि टोटो को जो है फ्री कर दिया जाए, रिलीज कर दिया जाए, तो हम लोगों ने पाया कि जो दीवार थी और जो दीवार था, वो दीवार जिसको किसी चीज़ से कवर किया गया था, कोई अच्छे खासे पेपर से, रंग बिरंगे डिज़ाइन पेपर से कवर किया गया था, जो कि मेरे दादाजी ने खुद चॉइस किया था, उसको उसने पूरी तरीके से फाड़ दिया है, उसको पूरी तरीके से फाड़ दिया है, और अब वो दीवार नंगी हो चुकी है। उस दीवार पर केवल ईंटें दिख रहे हैं, प्लास्टर दिख रहे हैं, और कुछ उसके अलावा नहीं दिख रहा। द पेग इन द वॉल हैड बीन रेंच्ड फ्रॉम इट्स सॉकेट एंड माई स्कूल ब्लेजर विच हैड बीन हैंगिंग देयर वॉज इन श्रेड्स। जो खूंटी हम लोगों ने दीवार में गाड़ रखी थी, वो दीवार में जो खूंटी गाड़ रखी थी, उस खूंटी को भी उसने उखाड़ दिया, और जो मेरे स्कूल का ब्लेजर था वहां पर टांगा हुआ था, उसको टोटो ने फाड़कर पूरी तरीके से चिथड़ों में बदल दिया। आई वंडर्ड व्हाट ग्रैंडमदर वुड से। मैं इस बात को लेकर के बड़े ही आश्चर्य में था, कि मैं वंडर सोच रहा था, आश्चर्य में था कि दादी माँ क्या कहें से, मैं क्या कहूँगा, मैं दादी से क्या कहूँगा। बट ग्रैंडफादर डिड नॉट वरी, ही सीम्ड प्लीज्ड विद टोटोज परफॉर्मेंस। लेकिन जो मेरे दादाजी थे, वो टोटो के इन कारनामों से चिंता उनको बिल्कुल नहीं थी, बल्कि वो तो बहुत ज़्यादा अपने आप को हैप्पी महसूस कर रहे थे, प्रसन्न थे। ही इज क्लेवर, सेड ग्रैंडफादर। और मेरे दादाजी क्या कहते हैं, ये बहुत ही चालाक है। गिवन टाइम आई एम श्योर ही कुड हैव टाइड द टॉर्न पीसेज ऑफ योर ब्लेजर्स इन टू अ रोप एंड मेड हिज एस्केप फ्रॉम अ विंडो। इसको अगर थोड़ा सा समय और मिल गया होता, तो मैं ये श्योरली कह सकता हूँ कि ये जो तुम्हारे टुकड़े हुए हैं ना ब्लेजर्स के, इन टुकड़ों को वो एक रस्सी बना देता और इन खिड़कियों से वो बाहर भाग भी जाता। हिज प्रेजेंस इन द हाउस स्टिल अ सेक्रेट। टोटो वॉज नॉट ट्रांसफॉर्म्ड टू अ बिग केज इन सर्वेंट्स क्वार्टर वेयर नंबर ऑफ ग्रैंडफादर्स पेट्स लीव्ड विद सोशियबली टुगेदर, अ टॉर्टॉइस, अ पेयर ऑफ रैबिट्स, अ टेम स्क्वायरल एंड फॉर अ व्हाइल माय पेट कोट। उसका जो प्रेजेंस था, उसकी जो मौजूदगी थी घर के अंदर, उसको हम लोगों ने पूरी तरीके से सेक्रेट रखा था अभी भी। और टोटो को अब हम लोग एक बड़े से पिंजरे में बंद करके अपने सर्वेंट वाले क्वार्टरों में, रूम में, जो सर्वेंट्स के क्वार्टर थे वहाँ पर रख दिए गए थे, जहाँ पर एक टॉर्टाइस था, एक कछुआ था, एक जोड़ा खरगोश का था, एक पालतू गिलहरी थी, और थोड़े क्षण के लिए भी दे जान लीजिए कि मेरी वहाँ पर एक पालतू बकरी भी थी। बट मंकी वुड नॉट अलाउ एनी ऑफ हिज कंपेनियंस टू स्लीप एट नाइट,
So grandfather, who had to leave Dehradun next day to collect his pension in Saharanpur, decided to take him along. लेकिन जो बंदर था वो किसी भी साथी को, जो भी ये सब थे, उनको रात में सोने नहीं देता था, बड़ा परेशान करता था। तो मेरे दादाजी जिनको अगले दिन देहरादून जाना था, उन्होंने अपना पेंशन लाने के लिए, रिटायरमेंट के बाद एक पेंशन मिलता है मंथली, तो पेंशन लाने के लिए सहारनपुर जाना था, तो उन्होंने डिसाइड कर लिया कि इसको वो अपने साथ में लेकर के जाएंगे। अनफॉर्चुनेटली आई कुड नॉट एंकअप मनाई ग्रैंडफादर ऑन दैट ट्रिप, बट ही टोल्ड मी अबाउट इट आफ्टरवर्ड्स। दुर्भाग्य की बात तो ये है कि मैं अपने दादाजी के साथ उस ट्रिप पर जा नहीं पाया, लेकिन उन्होंने मुझे इस यात्रा के बारे में बाद में बताया। अ बिग ब्लैक कैनवस किट वॉज प्रोवाइडेड फॉर टोटो, एक बड़ा सा काले रंग का कैनवस का किट बैग टोटो को प्रोवाइड कर दिया गया था, टोटो के लिए प्रोवाइड किया गया था, जिसमें टोटो को बांध के लेके जाते, रख के लेके जाते थे। दिस विथ सम स्ट्रॉ एट द बॉटम बिकम अ न्यू अबोड, ये जो है कुछ जो नीचे बांस, छोटे छोटे बांस जो होते हैं, बांस के टुकड़ों को नीचे की तरफ रख दिया गया था, वो उसके लिए एक नई रहने वाली जगह बन गई थी। अबोड का मतलब होता है कि वो जो क्या है, एक नए घर की तरीके से बन गया था, पूरा एक घर बन गया था। When the bag was closed, there was no escape. जब बैग को बंद कर दिया जाता तो वहाँ से भाग वो नहीं सकता था। Toto could not get his hand through the opening and the canvas was too strong for him to bite his way through. Toto अपने हाथ को बाहर नहीं निकाल पा रहा था, और जबकि कैनवस इतना मजबूत बनाया गया था कि वो उसको काट भी नहीं सकता था। His efforts to get out only had the effect of making the bag roll about on the floor or occasionally jump into the air, an exhibition that attracted a curious crowd of onlookers on Dehradun railway station. जब उसने अपनी कुछ efforts लगाए, अपने कुछ शक्तियाँ लगाई, कुछ कोशिशें की उससे बाहर निकलने के लिए, तो केवल और केवल कुछ effects उस bag के साथ हुए, जैसे कि bag का जमीन पर roll करना, कभी कभार occasionally हवे में उछल जाना, और एक वो एक तरीके का एग्जीबिशन तरीके सा बन गया था उस पर देहरादून रेलवे स्टेशन पर, जहाँ पर काफ़ी भीड़ इकट्ठा हो गई थी, देखने वालों की काफ़ी भीड़ इकट्ठा हो गई थी, और वो लोग ये जानना चाह रहे थे बैग ऐसे हवा में उड़ क्यों रहा है और ये चल क्यों रहा। टोटो रिमेन्ड इन द बैग एज फार एज सहारनपुर, बट वाइल ग्रैंडफादर वॉज प्रोड्यूसिंग हिज टिकट एट अ रेलवे टर्नस्टाइल, टोटो सडनली पोक्ड हिज हेड आउट ऑफ द बैग एंड गेव अ टिकट कलेक्टर अ वाइल्ड ग्रीन। टोटो बैग में बड़ा ही शांत था, लेकिन सहारनपुर तक, लेकिन जैसे ही मेरे दादाजी अपने टिकट को रेलवे स्टेशन पे, रेलवे प्लेटफॉर्म से जब बाहर निकलने लगे, तो टिकट को जब मैं टीटी को देने लगे, टिकट कलेक्टर को देने लगे, तो टोटो अचानक से अपने सर को बाहर निकाल देता है, और जो टिकट कलेक्टर होता है उसको अपने चेहरे से बड़ी सी मुस्कान देता है, एक एक्सप्रेशन करता है अपने चेहरे की। द पुअर मैन वॉज टेकन अबैक बट अ ग्रेट प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड मच टू ग्रैंडफादर एनवायंस ही सेड, सर यू हैव अ डॉग विथ यू। वो आदमी, वो टिकट कलेक्टर, उसको हंसता हुआ देख करके तो वो पीछे हटा बहुत तेज से, लेकिन अपने माइंड का कुछ प्रेजेंस लगाया, कुछ बुद्धिमानी लगाई, कुछ प्रेजेंस ऑफ माइंड से उसने काम किया, और ग्रैंडफादर जिस तरीके से परेशान हो गए उसको पीछे भागते हुए देख के, उसने उनसे कहा कि सर आपके साथ आपका कुत्ता है, यू शैल हैव टू पे फॉर इट अकॉर्डिंगली, और जैसे कि रेलवे रूल्स कहती है उसके लिए भी आपको पेमेंट करना होगा, उसका भी एक टिकट आपको लेना होगा। इन वेन डिड ग्रैंडफादर टेक आउट टोटो आउट ऑफ द बैग, इन वेन डिड ही ट्राई टू प्रूव दैट अ मंकी डिड नॉट क्वालिफाई एज अ डॉग एंड इवन हैज अ क्वाड रब्ड। जब मेरे दादाजी सुनते हैं कि बैग में जो रखा हुआ जानवर है उसको टिकट कलेक्टर कुत्ता समझ रहा है या डॉग समझ रहे हैं, तो वो कोशिश करते हैं, टिकट कलेक्टर को पूरी तरीके से कोशिश करते हैं समझाने के लिए, वो बैग से निकालते हैं टोटो को, दिखाते भी हैं, ये प्रूव करना चाहते हैं कि वो कोई डॉग नहीं है, और उन्होंने पूरी तरीके से कोशिश की, लेकिन टिकट कलेक्टर मानता नहीं है, टिकट कलेक्टर उसको एज ए डॉग कंसिडर कर लेता है। टोटो वॉज क्लासिफाइड अ डॉग बाई द टिकट कलेक्टर एंड 3 rupees वॉज द सम हैंडेड ओवर एज हिज फेयर, और टोटो जो है, टोटो को एज अ डॉग क्लासीफाइड कर लिया जाता है, डॉग मान लिया जाता है, टिकट कलेक्टर मान लेता है, और 3 rupees उसके फेयर के लिए चार्ज भी करता है। देन ग्रैंड फादर जस्ट टू गेट हिज ओन बैग
took from his packet our pet tortoise and said, what must I pay for this since you charge for all animal? फिर मेरे दादाजी ने अपने खुद के पॉकेट से खुद पीछे देखे, अपने खुद के पॉकेट से हमारा पालतू जो टॉर्टाइज होता है उसको निकालते हैं और टिकट कलेक्टर के सामने दिखाते हैं और कहते हैं कि मुझे अब इसके लिए क्या पे करना होगा, क्या देना होगा, जबकि आप तो हर एक एनिमल्स के लिए पैसा चार्ज करते हैं, तो इसके लिए भी बता दीजिए क्या चार्ज करना होगा। द टिकट कलेक्टर लुक्ड क्लोजली एट टॉर्टाइज एंड प्रॉडेड इट विथ हिज फियर फिंगर, gave grandfather a pleased and triumphant look and said, no charge। जो टिकट कलेक्टर होता है वो बहुत ध्यान, बड़े ही ध्यान से वो उस कछुए को एकदम नज़दीक से देखता है, अपनी उंगली से दबाता है और दादाजी को एकदम, फिर दादाजी की तरफ देखता है और एकदम खुशी वाली मुस्कुराहट देता है जिससे कि लोग खुश हो जाएं, और एक ऐसे नज़र से देखता है जैसे कि दादाजी ने कोई जीत लिया हो, और कहता क्या है, नहीं सर, इट इज़ नॉट अ डॉग, इसके लिए कोई भी भाड़ा नहीं लगेगा क्योंकि ये डॉग नहीं है। When Toto was finally accepted by grandmother, he was given a comfortable home in a stable where he had for a companion the family donkey Nana। जब टोटो पूरी तरीके से, मेरी दादी माँ ने जब टोटो को पूरी तरीके से एक्सेप्ट कर लिया तो उसको एक आरामदायक घर दे दिया गया था अस्तबल के अंदर, जहाँ पर उसका एक साथी था, हमारे उसके परिवार में वहाँ के हमारे परिवार का एक गधा था जिसका नाम था, जिस डंकी का नाम था नाना। ऑन टोटोस फर्स्ट नाइट इन द स्टेबल ग्रैंडफादर पेड हिम विजिट टू सी इफ ही वाज कंफर्टेबल। जब टोटो की पहली रात थी अस्तबल के अंदर तो दादाजी ने वहाँ पर जाकर के विजिट किया ये देखने के लिए क्या कि वो वहाँ पर कंफर्टेबल था या नहीं। To his surprise, he found Nana without apparent cause pulling at her halter and trying to keep her head as far as possible from a bundle of hay. जब मेरे दादाजी वहाँ देखने के लिए पहुँचते हैं तो क्या पाते हैं, देखते हैं कि जो नाना था वो नाना पता नहीं क्यों अपने आप को जो बांधा गया था उससे वो खींच रहा था, अपने आप को खींच करके दूर कर रहा था, और जो बंधन घास के बंधन रखे गए थे खाने के लिए उससे अपने मुंह को दूर कर रहा था। ग्रैंडफादर गेव नाना अ स्लैप अक्रॉस हर हॉन्चेस एंड सी जग्ड बैक ड्रैगिंग टोटो विथ हर। ग्रैंडफादर मेरे दादाजी जब इसको देखते तो दादाजी नाना के पीछे की तरफ, मतलब कि जो पीछे की हुड्डी होती है, पिछवाड़ा कह लो जिसको, को उसको एक थप्पड़ मारते हैं और वो झटकता है वहाँ पर, एक झटकता है और अपने सर को पीछे हटाता है और उसके साथ साथ टोटो भी खींचा हुआ चला जाता है। ही हैड फास्टेंड ऑन हर ऑन टू हर लॉन्ग हेयर्स विथ हिज शार्पेंड लाइट टीथ। क्योंकि वो टोटो जो नाना के जो टोटो था वो नाना के लंबो जो नाना डंकी था उसके लंबे लंबे कानों से चिपका हुआ था और वो अपने पैने दांत से उसके उसके कानों को क्या कर रहा था, उसके कानों में गड़ा रहा था। टोटो और नाना नेवर बिकम फ्रेंड्स, और टोटो और नाना कभी भी दोस्त नहीं बने। अ ग्रेट ट्रीट फॉर टोटो ड्यूरिंग कोल्ड इंटर इवनिंग्स वाज अ लार्ज बाउल ऑफ वार्म वाटर गिवन बाय द ग्रैंडफादर फॉर हिज बाथ। सबसे अच्छा जो व्यवहार टोटो के साथ होता था वो उसके ठंड वाली शाम की बात करें, जब उसको एक बड़े से बाउल में, एक बड़े से बर्तन में गरम गरम पानी ग्रैंड मदर देती थी उसको नहाने के लिए, मेरी दादी देती थी। ही वॉज कनिंगली टेस्ट द टेम्परेचर विद हिज हैंड देन ग्रेजुअली स्टेप इन टू द बाथ फर्स्ट वन फुट देन द अदर एज ही हैड सीन मी डूइंग अंटिल ही वॉज इन टू द वाटर अप टू हिज नेक। वो पहले बड़े ही चालाकी से, धूर्त भाग तरीके से, धूर्त चालाकी से पानी के टेम्परेचर को देखता था, उसको इंस्पेक्शन करता था और फिर धीरे से नहाने के लिए उस पानी में उतरता था। पहले एक पैर रखता था, फिर दूसरा पैर रखता था, जैसा कि उसने मुझे देखा था करते हुए, और तब वो घुस जाता था और पानी में इतना डूब के बैठता था तो जब तक पानी उसके गले तक नहीं आ जाता। वंस कम्फर्टेबल ही वुड टेक अ सोप इन हिज हैंड्स और फीट एंड रब हिमसेल्फ ऑल ओवर। एक बार जब वो वहाँ पर बैठ करके अपने आप को आराम से बैठ जाता था, आराम कर लेता था, तब वहाँ पर वो अपने हाथों में आराम से जब बैठ जाता तो अपने हाथों में या अपने पैरों में साबुन ले लेता था और उसको अपने चारों तरफ लगाता था।
When water became cold, he would get out and run as quickly as he could to kitchen fire in order to dry himself. जब वो पानी ठंडा हो जाता था तो बड़ी तेजी से उस पानी में से निकलता था और किचन के आग की तरफ जाता था जहाँ पर वो अपने आप को सुखा सके. If anyone laughed at him during this performance, Toto's feeling would be hurt and he would refuse to go on with his bath. अगर कोई ऐसा करते समय उसके ऊपर कोई हंस देता था तो टोटो के जो फीलिंग्स होते थे उसको चोट लगती थी और वो फिर नहाने से रिफ्यूज़ करता था, नहाने ही नहीं जाता था उसके बाद. वन डे टोटो नियरली सक्सीडेड इन बॉइलिंग हिमसेल्फ अलाइव. एक दिन टोटो अगर लगभग बात कही जाए तो वो लगभग अपने आप को अब पूरी तरीके से वो अपने आप को उबालने के काबिल, उबालने में सक्सेस पा चुका था और जिंदा अपने आप को उबाल डाला होता अगर कोई देखा ना होता. अ लार्ज किचन किटल हैड बीन लेफ्ट ऑन अ फायर टू बॉयल फॉर टी एंड टोटो फाइंडिंग हिमसेल्फ विद नथिंग बेटर टू डू डिसाइडेड टू रिमूव द लीड. एक बड़ी सी जो किचन की केतली थी वो आग पर रखी गई थी गर्म करने के लिए ताकि चाय बन सके और टोटो जब वहाँ पर गया तो वो कुछ अच्छा नहीं पाया करने को तो उसने को सोचा कि इसी लीड को हटाया जाए. फाइंडिंग द वाटर जस्ट वार्म इनफ फॉर बाथ ही गॉट इट विथ हिज हेड स्टिकिंग आउट फ्रॉम द ओपन किटल. जब उसने देखा कि पानी पूरी तरीके से गर्म है, अच्छा गर्म है, तो सोचा कि अब चलो नहा लिया जाए. बस वो उसके अंदर केतली के अंदर चला जाता, अपने सर को बाहर निकाल लेता. दिस वॉज जस्ट फाइन फॉर अ वाइल अंटिल द वाटर बिगेन टू बॉइल. तब तक तो बहुत सही था, कुछ समय के लिए तो बहुत सही था जब तक पानी उबलने नहीं लगा. टोटो डैन रेज्ड हिमसेल्फ अ लिटिल. फिर टोटो खुद अपने आप को थोड़ा सा जब उबलने लगता तो खड़ा होता है. बट फाइंडिंग इट कोल्ड आउटसाइड, लेकिन पाता है कि बाहर ठंडा है, सेट डाउन अगेन. फिर वो उबलते हुए पानी में बैठ जाता. ही कंटिन्यूड होपिंग अप एंड डाउन फॉर सम टाइम अंटिल ग्रैंडफादर अराइव्ड एंड हॉल्ड हिम हाफ बॉइल्ड आउट ऑफ केटल. वो इसी तरीके से उठक बैठक लगाता रहा कुछ देर तक के लिए और तब तक लगाता रहा जब तक दादी वापस आ नहीं गई. और दादी जब वापस आ जाती हैं तो वापस आकर के दादी देखती हैं कि वो जो है आधे उबले पानी, आधे उबले हुए केतली से बाहर नहीं निकाला. तब तक दादी ने उसको, तब तक वो ऐसे ही ऊपर नीचे करता रहता है. इफ देयर इज अ पार्ट ऑफ द ब्रेन स्पेशली डिवोटेड टू मिसचीफ डैट पास वॉज लार्जली डेवलप्ड इन अ टोटो. अगर कोई हिस्सा ब्रेन के अंदर स्पेशल तरीके से शैतानी के लिए बनाया जाता हो, हिस्सा डेवलप किया जाता हो, तो वाकई में उसका बहुत बड़ा हिस्सा टोटो के दिमाग में था. ही वॉज ऑलवेज टीयरिंग थिंग्स इन टू पीसेस. हमेशा वो चीज़ों को टुकड़ों में बांटता था. वेन एवर वन ऑफ माई आंट्स केम नियर हिम, जब भी मेरी कोई चाची उसके पास नज़दीक जाती थी, ही मेड एवरी एफर्ट टू गेट होल्ड ऑफ हर ड्रेस एंड टीयर अ होल इन इट. वो हर एक कोशिश करता कि वो उस ड्रेस को पकड़ ले और उसमें एक फाड़ करके उसमें एक होल बना दे. वन डे एट लंच टाइम अ लार्ज डिश ऑफ पुलाव स्टूड इन द सेंटर ऑफ अ डाइनिंग टेबल. एक दिन लंच टाइम की बात है, एक बड़ा सा पुलाव का डिश रखा गया था डाइनिंग टेबल के सेंटर में सबको सर्व करने के लिए. वी एंटर्ड अ रूम टू फाइंड टोटो स्टफिंग हिमसेल्फ विद राइस. जब हम लोग कमरे में आते हैं तो हम लोग पाते हैं कि टोटो उस चावल के साथ खेल रहा था, उस चावल को इधर उधर फेंक रहा था. स्टफिंग का मतलब होता है ठूंस करके भरना, पूरी तरीके से ठूसम ठास भर लेना. My grandfather screamed and Toto threw a plate at her. मेरी दादी चिल्लाती है और टोटो वो प्लेट को उठा करके फेंक देता है. One of my aunts rushed forwards and received a glass of water in the face. और मेरी माँ, एक मेरी चाची बहुत तेजी के साथ आगे की तरफ बढ़ती हैं, लेकिन उनके मुंह पर क्या फेंकता है, एक गिलास पानी उनके चेहरे पर. When grandfather arrived, Toto picked up a dish of pulao and when my grandfather arrived, टोटो पिक्ड अप द डिश ऑफ पुलाव एंड मेड हिज एग्जिट थ्रू अ विंडो. जब मेरे दादाजी आ जाते हैं तो टोटो एक प्लेट पुलाव ले लेता है और खिड़की से बाहर भाग जाता है. वी फाउंड हिम इन द ब्रांचेज ऑफ द जैकफ्रूट ट्री, द डिश स्टिल इन हिज आर्म्स. हम लोग उसको पाते हैं कि वो कटहल वाले पेड़ में, कटहल वाले पेड़ों के टहनियों में था और अभी भी जो डिश थी, जो प्लेट थी, उसके आर्म्स में थी. ही रिमेंड डेयर ऑल आफ्टरनून ईटिंग स्लोली थ्रू द राइस. वो पूरी दोपहर वहाँ पर पड़ा रहा, धीरे धीरे चावल को थकाता रहा. डिटरमाइंड ऑन फिनिशिंग एवरी ग्रेन, एकदम पूरी तरीके से तल्लीन हो चुका था एक एक दाने को ख़त्म करने में. एंड देन इन ऑर्डर टू स्पाइट ग्रैंड मदर हु हैड स्क्रीम्ड हिट हिम, ही थ्रू द डिश डाउन फ्रॉम द ट्री. और फिर जैसे कि मेरी दादी माँ, जिन्होंने उसके ऊपर चिल्लाया था, तो वो क्या किया, वो मेरी दादी के ऊपर, उस दादी को चिढ़ाने के लिए खाली प्लेट पेड़ से नीचे फेंक देता है
और जब वो पेड़ से नीचे फेंक देता है एंड चैटर्ड विद डिलाइट व्हेन इट ब्रोक इनटू द 100 पीसेस, और जब वो पेड़ से नीचे फेंकता है और जब वो जमीन पे गिरती है तो 100 टुकड़ों में टूट जाती है, तो वो ऊपर हंसता है। ऑब्वियसली टोटो वॉज नॉट शॉर्ट ऑफ पेट वी कुड कीप फॉर लॉन्ग, और जैसे कि ये बात कही जा सकती है, ये क्लियरली मेंशन किया जा सकता है कि टोटो एक ऐसा पालतू जानवर नहीं था जिसको हम लोग लंबे समय तक रख सकते थे। इवन ग्रैंडफादर रियलाइज्ड इट, यहाँ तक कि मेरे ग्रैंडफादर को भी इस चीज़ का एहसास हो गया था। वी वर नॉट वेल टू डू एंड कुड नॉट एफर्ट द फ्रीक्वेंट लॉस ऑफ डिशेज, हम लोग इतने ज़्यादा समृद्ध नहीं थे और इस तरीके से लगातार और हमेशा बर्तनों का टूटना, क्लॉथ्स खराब होने, हमारे कपड़े खराब होने, कर्टेंस पर्दे खराब होने, वॉलपेपर खराब होने, तो हम लोग इस चीज़ को नहीं सहन कर सकते थे। सो ग्रैंडफादर फाउंड अ ट्रॉन्गा ड्राइवर एंड सोल्ड बैक टोटो टू हिम फॉर ओनली 3 रुपीज़। इसी वजह से मेरे ग्रैंडफादर ने वापस ट्रॉन्गा ड्राइवर को खोजा और जब उसको पा लिए तो उन्होंने उस टोटो को वापस उसको केवल 3 रुपये में दे दिया। सो माय डियर स्टूडेंट, इन दिस वे आवर दिस चैप्टर हैव बीन कंप्लीटेड। आई होप ऑल ऑफ यू वुड हैव एंजॉयड। टुमारो इन द नेक्स्ट लेक्चर आई वुड बी शेयरिंग विद यू दिस समरी इंट्रो एंड व्हाट आर द इंक्लूडिंग कैरेक्टर्स इन द चैप्टर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। हैव अ ग्रेट डे अहेड, बट बिफोर डैट प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियो, शेयर एज मच एज पॉसिबल एंड व्यू दी लैंड। थैंक यू।